हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम करेंगे एक वर्चुअल पीसी बिल्ड जो होगा 50,000 रुपीज का इन मई 2019। हाँ, मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं आपसे मिलूंगा अगली बेंचमार्क वीडियो में। हालांकि ऐसा हो ना सका, पर आप चिंता ना करें, अगली बेंचमार्क जो वीडियो है RX 570 की MSI आर्मर एडिशन की, वो जरूर आएगी और उस ग्राफिक कार्ड का रिव्यू भी आएगा। एक रिव्यू वीडियो भी आएगी उस ग्राफिक कार्ड के लिए। तो चलिए अपनी वर्चुअल बिल्ड को अब शुरू करते हैं। ये जो बिल्ड होगी ये स्पेशली रिक्वेस्ट किया था किसी ने मुझसे। उनका नाम है राणा पार्थ जी। राणा पार्थ जी ने ये बिल्ड रिक्वेस्ट की थी, इसीलिए मैं ये बिल्ड बना रहा हूँ। तो ये जो बिल्ड होगी ये बेस्ड होगी हमारे बहुत ही नए प्रोसेसर इंटेल से जो आता है वो है i5-9400F। जी हाँ दोस्तों, हम लेंगे प्रोसेसर में i5-9400F। इसकी जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो 2.90 गीगाहर्ट्ज है और जो बूस्ट फ्रीक्वेंसी है वो 4.1 गीगाहर्ट्ज है। तो 6 कोर 6 थ्रेड वाला प्रोसेसर है, 9 MB कैश मेमोरी है। बस, और प्रोसेसर के बारे में ज्यादा बात ना करते हुए आते हैं अपने मदरबोर्ड पे। मदरबोर्ड में लिया है हमने B360, MSI का B360M Pro VDH मदरबोर्ड। आप ज्यादातर यूट्यूबर्स की वीडियो में देखेंगे कि वो 50K के बिल्ड में i5-9400F के साथ जो बिल्ड कर रहे हैं वो H310 चिपसेट लेते हैं। मैंने ये चिपसेट यहाँ इसीलिए लिया क्योंकि पहली बात, इसका बायोस अपडेट करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप साफ यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे 9th और 8th जेन सपोर्ट करता है। 9th और 8th जेन सीपीयूज को ये सपोर्ट करता है, यानी इसका जो बायोस है वो पहले से ही अपडेट होके आता है। और अगर आप फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहें तो B360 चिपसेट एक अच्छा चिपसेट है। अगर मैं H310 यहाँ पे लेता तो वो एकदम बेसिक चिपसेट हो जाता है और अपग्रेडेबिलिटी की ऑप्शन थोड़े कम हो जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको 4 रैम स्लॉट मिल जाते हैं, मीन 64 GB रैम आप इसमें मैक्सिमम लगा सकते हैं। और तो चलिए अब आते हैं हमारी रैम की तरफ। रैम में हमने लिए है हमारी बहुत पॉपुलर कॉर्सएयर वेनस 4 GB DDR4 24 MHz वाली दो स्टिक, 4 GB की दो स्टिक ली है 24 MHz वाली। मीन्स टोटल जो आपकी मेमोरी होगी वो होगी 8 GB। यहाँ पे हमने डुअल चैनल का यूज किया क्योंकि डुअल चैनल का यूज करने से हमको परफॉर्मेंस ज्यादा मिलती है। और ग्राफिक कार्ड पे आते हैं। अब ग्राफिक कार्ड में मैं स्पेशली मेंशन कर दूं कि उन्होंने मुझे बोला था MSI का आर्मर एडिशन जो ग्राफिक कार्ड है, जिसका मैं रिव्यू करने वाला हूं और बेंचमार्क वीडियो लाने वाला हूं, उसे ही यूज करना। तो यहाँ पे MD कंप्यूटर्स पे आप जानते होंगे आसूस का ROG स्ट्रिक्स गेमिंग वर्जन बिक रहा है RX 570 का, पर इसकी जो वी रैम है ये 4 GB है और ये 13,800 का बिक रहा है। तो हम ये ग्राफिक कार्ड यूज नहीं करेंगे बिल्ड में, हम ग्राफिक कार्ड यूज करेंगे वेदांत कंप्यूटर्स जो बेच रहे हैं MSI रेडियन RX 570 आर्मर एडिशन। 8 GB का है ये, 8 GB वी रैम वाला है। यहाँ पे जस्ट आपको मीन्स 200 रुपीज ज्यादा देने में जस्ट आपको डबल वी रैम मिल रहा है। 4 GB वी रैम का आपको फायदा मिल रहा है, जिससे ज्यादा वी रैम होगी तो आपके जो टेक्सचर्स हैं वो अच्छे से लोड होंगे और आपको टेक्सचर्स में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखेगी। तो बस मैं बिल्ड का जैसे ही आपको टोटल कॉस्ट दिखाऊंगा लास्ट में, बिल्ड के टोटल कॉस्ट में आप बस 200 रुपीज ज्यादा जोड़ लीजिएगा। मैं MD कंप्यूटर्स की साइट से बिल्ड कर रहा हूँ, इसलिए मैंने ये ग्राफिक कार्ड को अपनी कार्ट में रख लिया है। ये 13,800 का है ये, और जो MSI वाला है वो 14,000 का है। तो जस्ट आप 200 रुपीज टोटल कॉस्ट में प्लस कर लीजिएगा ताकि आपको अपने टोटल बिल्ड कॉस्ट पता चल जाए। तो चलिए आते हैं अपनी स्टोरेज पे। स्टोरेज में ली है हमने हमारी WD Blue 1 TB के हार्ड डिस्क। बहुत अच्छी हार्ड डिस्क है, 7200 RPM हाईएस्ट स्पीड जो होती है हार्ड डिस्क पे उस पे ये रन करती है। तो चलिए आते हैं अब हमारी SSD ड्राइव पे। ये प्लीज कंसिडर करें सारे अपने बिल्ड में, क्योंकि SSD जो आपके सिस्टम की बूटिंग है वो फास्ट कर देती है। और ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको बहुत सारे सिस्टम्स में आपको कभी कभार यानी लैग टाइप का देखने को मिलता है, वो आपको देखने को नहीं है। प्लीज SSD को कंसिडर करें अपनी बिल्ड में, बस यही बोलना चाह रहा हूँ और कुछ नहीं बोलना चाह रहा हूँ मैं। और तो SSD में हमने ली है किंगस्टन की A400 240 GB SSD। आप बोलेंगे कि मैं कोई और SSD यूज क्यों नहीं करता। मैं इसलिए कोई और SSD यूज नहीं करता क्योंकि ये जो SSD है मैं पर्सनली यूज करता हूँ किंगस्टन की A400, और इसके जो रिजल्ट्स हैं ये उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, इसीलिए
मैं यही एसएसडी आप लोगों को रेकमेंड करता हूँ, क्योंकि मेरे को जो अच्छी लगती है मैं वही आपको रेकमेंड कर रहा हूँ, गलत चीज रेकमेंड करना नहीं चाहूंगा मैं आप लोग को। तो यहाँ पे हमने लिए 240 GB की एसएसडी। आप ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ कुछ अपने गेम्स भी स्टोर कर सकते हैं, पर ज्यादा तो जो स्टोर नहीं कर पाएंगे, इसीलिए हमने एक हार्ड ड्राइव भी इसके साथ ली हुई है। तो चलिए आते हैं हमारे कैबिनेट और पीएसयू की तरफ। कैबिनेट और पीएसयू का कॉम्बो लिया है यहाँ पे हमने। कॉर्सियर स्पेक 5 कैबिनेट है, और जो VS 650 वॉट की पावर सप्लाई, एक बहुत बहुत पावर वाली पावर सप्लाई होती है, क्योंकि आप अच्छे से अच्छे ग्राफिक्स कार्ड, अच्छे से अच्छे प्रोसेसर चला सकते हैं 650 वॉट में। और यहाँ पे आप देखेंगे जो VS 650 है उसका जो सर्टिफिकेशन लेवल है 80+ सर्टिफिकेशन लेवल, वो वाइट है। तो मींस ये लोड भी अच्छे से हैंडल कर लेगी। अगर आप ज्यादा लोड भी देते हैं इसको तो ये हैंडल कर लेगी। तो बात हो गई है हमारे कैबिनेट। यहाँ पे आपको कैबिनेट में एक टेम्पर्ड ग्लास मिल जाता है, और एक जो पंखा है कैबिनेट का वो आपको फ्री मिल जाता है। केबल मैनेजमेंट के लिए भी बहुत अच्छी जगह है, और कैबिनेट अच्छा है, पावर सप्लाई भी अच्छी है। तो चलिए ये हो गए हमारे सारे कंपोनेंट्स। अब देखते हैं हमारा टोटल बिल्ड कॉस्ट कितना आता है। चलिए टोटल बिल्ड कॉस्ट हमारा आता है 49,500। अब इसमें आप 49,514, इसमें आप 200 रुपीज और प्लस करेंगे तो 49,714 रुपीज की आपका टोटल बिल्ड कॉस्ट आता है। अगर आप MSI वाला ग्राफिक्स कार्ड 8 GB वेरिएंट वाला आर्मर एडिशन लेते हैं तो बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड है। हाल मैं ही यूज कर रहा हूँ, मेरा ही ग्राफिक कार्ड है वो, यानी कि बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड है। परफॉर्मेंस अच्छी मिलेगी आपको। 8 GB VRAM है, 2 पंखे हैं, और ओवरक्लॉकेबल एडिशन है। 15,000 14,000 में मिल रहे हैं। और क्या चाहिए आपको? ग्राफिक कार्ड वो वाला ले लीजिए। वेदांत कंप्यूटर एक बहुत अच्छी साइट है, और आप इस साइट पे भरोसा कर सकते हैं। आपके ग्राफिक कार्ड के साथ कुछ इधर उधर नहीं होगा, घपला नहीं होगा, चिंता ना करें, बिल्कुल ले लें। पर Amazon से बिल्कुल मत लीजिएगा, क्योंकि जस्ट मीन्स 15,400 1400 रुपीज महंगा बेच रहे हैं। मैं आपको अभी दिखा देता हूँ Amazon की साइट खोल के। वेदांत कंप्यूटर ही बेच रहे हैं, पर जो Amazon है वो एक्स्ट्रा कॉस्ट लगा रहे हैं, क्योंकि वेदांत कंप्यूटर अपनी साइट पे तो 14,000 का बेच रहे हैं। जैसा कि आप कॉस्ट यहाँ देख सकते हैं 15,400 रुपीज। अगर आप लोकल शॉप से ले, MSI के अपने लोकल डीलर से ले, तो शायद आपको और सस्ते में ये ग्राफिक कार्ड मिल जाए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही ऑसम कंटेंट, ऐसे ही ऑसम बिल्ड्स और बेंचमार्क्स और गेमिंग वाली टेक वाली वीडियोस के लिए मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।